السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصص الأنبياء میں سورہ یوسف کی ساتھ ساتھ تفسیر بھی ہو رہی ہے اور یوسف علیہ السلام کا قصہ بھی ساتھ ساتھ ڈسکس ہو رہا ہے, اور اس ضمن میں ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کے گھر میں آئے اور جوان ہو گئے, جس کا ذکر آیا نمبر 22 میں آتا ہے. اللہ عز و جل کا ارشاد پاک, جس کو ہم نے بڑی تفصیل سے پچھلے درس میں ذکر بھی کیا, قصص الانبیاء کی سیریز میں یہ موجود ہے, اور تفسیر سورہ یوسف کی اس پلے لسٹ میں بھی آپ کو یہ مل جائے گا. وَلَمَّا بَلَغَ شُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. اور جب حضرت یوسف علیہ السلام اپنی جوانی کو پہنچ گئے تو ہم نے ان کو, یعنی یوسف علیہ السلام کو, حکمت بھی عطا کی, حکمن بھی عطا کیا. حکمن کے جو معنی ہیں اس کو میں نے بڑی تفصیل میں ذکر کیا اس میں, اور علم بھی عطا کیا, جس کو آپ انگلش میں کہہ رہے ہیں کہ ججمنٹ بھی عطا کی اور نالج بھی عطا کی. وی گیو ہم ججمنٹ اینڈ نالج. وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ. اور اسی طرح اللہ تعالی ہم کا لفظ استعمال کرتا ہے, ہم محسنین کو بدلہ دیتے ہیں, کیونکہ نجزی کا لفظ ہے جو کہ بمانی ہم آتا ہے, اور قرآن کریم میں جہاں بمانی ہم آتا ہے اور اللہ تعالی اپنی بات کر رہا ہو وہاں مقصد اتھارٹی ہوتی ہے. جیسا کہ آپ عام لغت میں بھی اس بات کو دیکھتے ہیں, انگریزی زبان میں بھی استعمال ہوتی ہے, اردو میں بھی استعمال ہوتی ہے, کہ جب کہیں اتھارٹیو سٹیٹمنٹ ہو تو ہم نے یہ کیا. انگلش میں بھی آپ کہتے ہیں وی ڈیڈ اٹ, تو لفظ وی کا اطلاق یا ہم کا اطلاق اتھارٹیٹیو ہوتا ہے, اس کا مطلب پلورل نہیں ہوتا, اتھارٹی ہوتا ہے. تو اس کی تفصیل محسنین کیا ہوتے ہیں اور تمام تفصیل جو ہے وہ پچھلے درس میں میں نے آپ سے ذکر کی. اب جن آیات کی طرف میں آ رہا ہوں اس کا تعلق حضرت یوسف علیہ السلام اور زلیخہ سے ہے. اچھا, ایک درس میں نے آپ کو کئی سال پہلے دیا تھا, وہ زلیخہ کی کیا حضرت یوسف علیہ السلام سے شادی ہوئی یا نہیں ہوئی, وہ درس میں نے آپ کو بہت پہلے دیا تھا, لیکن انشاءاللہ تعالی قصص الانبیاء کے ضمن میں جب ہم اس مقام پر پہنچیں گے تو پھر اس کے بارے میں پھر ایک دفعہ بات کر لیں گے. لیکن فی الحال ابھی بات ہو رہی ہے کہ زلیخہ نے جو یوسف علیہ السلام کے ساتھ جو پھسلانے کی کوشش کی, یہ بہت مشکل آیات ہیں. پہلے بتا دوں میں آپ کو, ان آیات میں بہت سارے لوگوں کو غلطیاں بھی لگتی ہیں, مغالطے بھی لگتے ہیں. بعض لوگ تفسیر بیان کرتے کرتے اس پہلو کو نظر انداز کر دیتے ہیں کہ وہ اللہ کے نبی کی بات کر رہے ہیں. بعض لوگ تفسیر بیان کرتے کرتے اسرائیلیات کو شامل کر لیتے ہیں, غلط واقعات کو شامل کر لیتے ہیں. تو اسی لیے ان آیات کی تفسیر میں شدید احتیاط کی ضرورت ہے. اس لیے میں کہتا ہوں یہ بہت مشکل آیات ہیں, اس میں ایسے ایسے الفاظ ہیں جن کو سمجھنا درکار ہے, اور وہ الفاظ کا اگر غلط ترجمہ کر دیا جائے تو بات بدل جاتی ہے. تو اسی لیے انشاءاللہ تعالی تفصیل سے ان آیات کو میں آپ کے سامنے ذکر کرنے کی, ایک طالب علم آدمی ہوں میں, آپ سے پہلے کہتا ہوں کہ میں ایک آپ کا بھائی ہوں, طالب علم آدمی ہوں, کوشش کرتا ہوں چیزوں کو آپ تک پہنچانے کی, اینڈ دیٹس اباؤٹ اٹ. تو اللہ تعالی فرماتا ہے وَرَاوَجَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَن نَفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر
وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. صدق الله العظيم. تو ان آیہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اس کا جو لفظی ترجمہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس کی تفصیل شیئر کروں گا. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه, اور آپ کو پھسلانے کی کوشش کی اس عورت نے جس کے گھر میں آپ تھے, اور ایک موقع پر اس نے دروازہ بند کر لیا اور بولی جلدی سے آ جاؤ. آپ نے فرمایا میں اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں, وہ میرا رب ہے, اس نے مجھے اچھا ٹھکانہ دیا ہے, بے شک ظالم لوگ فلاح نہیں پایا کرتے. اگلی آیہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور اس عورت نے ارادہ کیا آپ کا اور آپ بھی ارادہ کر لیتے اس کا اگر نہ دیکھ لیتے اپنے رب کی دلیل, یہ اس لیے کہ ہم پھیر دیں اس سے برائی اور بے حیائی کو, یقیناً وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے تھے. اب یہ جو آیہ مبارکہ ہے اس کا لفظی ترجمہ ہے, یہ بہت مشکل آیہ ہے. وہمت بہ وہمّا بہا کے جو الفاظ ہیں اس کے اوپر پھر محدثین نے پھر احادیث مبارکہ جمع بھی فرمائی ہے, پھر مفسرین نے اس پہ کلام بھی کیا ہے, اور بہرحال اس کے اوپر پھر بعض لوگوں نے ایسی روایات کو بھی شامل کر لیا ہے جو شایان نبوت نہیں ہے. اچھا, اگلی آیہ میں اور وہ دونوں آگے پیچھے دوڑے, دروازے کی طرف دوڑے اور پھاڑ دی اس عورت نے آپ کی قمیص پیچھے سے, اور پایا ان دونوں نے اس عورت کے خاوند کو دروازے کے پاس. وہ فوراً بولی کہ کیا سزا ہونی چاہیے ایسے شخص کی جس نے ارادہ کیا تمہاری بیوی کے ساتھ برائی کا, سوائے اس کے کہ اسے جیل بھیج دیا جائے یا کوئی اور دردناک سزا دی جائے. اب آپ یہاں دیکھیں کہ لفظ ارادہ اس نے استعمال کیا یوسف علیہ السلام کے لیے, جو بڑا سخت لفظ ہے, اور پہلے جو لفظ آیا ہے وہ ہمّا ہے اور ہمت ہے, ہمّا مذکر ہے اور ہمت مؤنث ہے. تو اس پر انشاءاللہ تعالی بحث کریں گے, بات کریں گے کہ علماء کرام نے ان الفاظ کے بارے میں کیا فرمایا ہے. تو اب آغاز کرتے ہیں آیہ نمبر 23 سے کہ جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اور وہ جس عورت کے گھر میں تھے. اب یہ جو الفاظ ہیں نا, اور وہ جس عورت کے گھر میں تھے, تو اب کسی کے گھر میں آپ ہوں تو ایک طریقے کا آپ پر ایک انڈیو پریشر ہوتا ہے, اور انسان جو ہے کسی کے احسانات بہت زیادہ ہو تو اس سے مرعوب ہوتا ہے, اور یہی بات کا اظہار لوگ اکثر سوالات میں مجھ سے کرتے بھی رہتے ہیں کہ ہم فلاں کے ساتھ ایسا کیسے کریں, ایک پریشر کی بات کرتے ہیں. اور ان تمام سوالات کا ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ سب سے زیادہ حق ہم پہ ہمارے رب کا ہے. ہم اپنے رب کو کیا جواب دیں گے جب انسان ایسا سوچنے لگ جائے, تو پھر ہر مروت سے انسان بری ہو جاتا ہے. اگر کوئی چیز رب کو ناراض کرتی ہے تو کسی کی مروت میں وہ کام میں نہیں کروں گا, میں اپنے رب کو ناراض کیسے کر دوں مخلوق کے لیے. تو اس لیے ان باتوں کو ذہن میں رکھ کے اس آیت کو دیکھیں, اور وہ جس عورت کے گھر میں تھے اس نے ان کو اپنی طرف راغب کیا اور اس نے دروازے بند کر دیے, پلورل ہے الباب کا لفظ ہے, دروازے بند کر دیے اور کہا کہ چل جلدی آؤ. یوسف علیہ السلام نے کہا اللہ کی پناہ, وہ میری پرورش کرنے والا ہے. اب وہ میری پرورش کرنے والا ہے کہ پر پھر علماء نے مختلف تفسیریں بیان فرمائیں, اس کو بھی دیکھیں گے. مزید فرمایا اس نے مجھے عزت سے جگہ دی ہے, بے شک ظالم فلا نہیں پاتے. اب یہ جو آیہ مبارکہ میں جو لفظ ہے نا راودت, راودت مؤنث کا لفظ ہے, یہ رود سے نکلا ہے, رے واو دال رود. تو یہ جو رود سے نکلا ہے اس کا معنی ہے نرمی اور ہیلے سے کسی چیز کو بار بار طلب کرنا. اس کا معنی یہ ہے کہ عزیز مصر کی بیوی نرمی اور لچھے دار گفتگو سے, جس کو لوچدار باتیں بھی کہتے ہیں, اس سے کافی عرصے سے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنی طرف راغب کرنے کی کوشش کر رہی تھی. اس معنی کو یوں بھی تعبیر کیا جا سکتا ہے کہ عزیز مصر کی بیوی نے ان کو اپنی طرف راغب کیا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو اس طرح تعبیر فرمایا کہ وہ جس عورت کے گھر میں تھے اس نے ان کو اپنی طرف راغب کیا. اس میں نکتہ یہ ہے کہ جو شخص کسی کے گھر میں رہتا ہے اس کے زیر احسان ہوتا ہے, اس کا ماتحت ہوتا ہے, اور گھر والے کا اس پر مکمل تسلط بھی ہوتا ہے, اقتدار بھی ہوتا ہے. سو حضرت یوسف علیہ السلام کی سچویشن واز ویری ڈیفیکلٹ, آسان سچویشن نہیں تھی,
और फिर आप याद करें कि ये हज़ारों साल पुराना ज़माना है, आज का ज़माना नहीं है। 21वीं सदी में भी ये मामला हो जाए तो बड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन हम हज़ारों साल पहले की बात कर रहे हैं जब ग़ुलाम ख़रीदे भी जाते थे, रखे भी जाते थे, उन पर हर किस्म के कंट्रोल होता था, उनकी कोई ख्वाहिश नहीं होती थी, इसलिए तो ग़ुलाम होते थे, ख़रीद के लाए जाते थे, आका के लिए सारी ज़िंदगी निछावर कर देते थे, कुछ उफ़ तक नहीं कर सकते थे। ये वो ज़माना था। और फिर फिरौन मिस्र के, तो उन्हीं की हुकूमत, उन्हीं का तसल्लुत, एक सुपर पावर थी अपने वर्ल्ड, अपने ज़माने की। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उसकी मुकम्मल दस्तरस में थे और उनके लिए इसकी फरमाइश से इनकार करना एक बहुत मुश्किल था, लेकिन उन पर खौफ खुदा का गलबा इस कदर था कि बावजूद इस बात के कि अजीज़ मिस्र की बीवी के ज़ेर एहसान थे और इसके ज़ेर इक्तदार और ज़ेर तसल्लुत थे, उन्होंने अल्लाह की मासियत में इसकी फरमाइश पूरी करने से साफ इनकार कर दिया। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा मैसेज है इसमें, अगर आप गौर करें। लिहाजा अल्लाह ताला ने जब इस मानी को इस तरह ताबीर फरमाया और वो जिस औरत के घर में थे उसने उनको अपनी तरफ रागिब किया, तो इस पैराए में ताबीर करने से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कमाल जो है वो उनका ज़ाहिर होता है। अगर अल्लाह ताला इसको यूं कह देता कि अजीज़ मिस्र की बीवी ने उनको अपनी तरफ रागिब किया, तो फिर बात में वो कमाल ना रहता। इसलिए अल्लाह ताला ने इसको यूं फरमाया और वो जिस औरत के घर में थे उसने उनको अपनी तरफ रागिब किया। वरावजतहु अल्लती हुआ फी बैतिहा अन नफ्सिह, बैत कहते हैं अरबी में घर को, बैतिहा उसका घर, तो वो घर की मालिकन थी, तो एक प्रेशर होता है। और वो बादशाह की बहन है, कोई आम औरत भी नहीं है कि कोई आम अमीर औरत हो, बादशाह की बहन है, बादशाह वक्त की, मिस्र के बादशाह की बहन है। तो उसने ये काम किया तो अल्लाह ताला ने उसको फिर उसी पैराए में बयान किया। अगर यूं कहा जाता कि अजीज़ मिस्र की बीवी ने अपनी तरफ रागिब किया तो उस कलाम में वो एजाज ना रहता। अच्छा, अब इस आयत में अल्लाह ताला ने यह बताया कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मिस्र में जिस औरत के घर में थे, इसके खावंद ने उसको ये ताकीद की थी कि वह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बहुत ताज़ीम और तकरीम के साथ रखे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बहुत हसीन और जमील थे और वो जवानी की उम्र को पहुँच चुके थे, जैसा कि पिछली आयत में है। और जब वो औरत हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को 7 कमरों के पीछे कोठरी में ले गई और हर कमरे का दरवाज़ा बंद करके ताला लगाई, चली आई, फिर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने नफ्स की तरफ रागिब करने के लिए कहने लगी कि ऐ यूसुफ़ तुम्हारे बाल कितने हसीन हैं। अच्छा, ये जो रिवायत मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, साथ ये बता दूँ, इसको कई मुफस्सरीन ने अपनी अपनी किताबों में नकल किया है। ये आपको तफसीर इमाम इबन अबी हातिम में भी मिल जाएगी, हदीस नंबर 11475। इसी तरह ये आपको अल मुअल्लिमु तंजील में भी मिल जाएगी, जिल्द नंबर 2 सफ़ा 352। आपको अल जामिअ लिल अहकामिल कुरान में भी मिल जाएगी, जिल्द नंबर 9 सफ़ा 145। कई बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने, बड़े बड़े मुफस्सरीन ने इसे नकल किया है। इसको पहले आपके सामने रख दूँ, फिर इस पर बात करूँगा। तो उसने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बालों की तारीफ़ की, तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देख, सबसे पहले मेरे जिस्म से ये बाल अलग होंगे। उसने कहा तुम्हारी आंखें कितनी हसीन हैं। आपने फरमाया सबसे पहले मेरे जिस्म से आंखें बह जाएंगी। उसने कहा तुम्हारा चेहरा कितना हसीन है। आपने फरमाया इसको मिट्टी खा जाएगी। उसने कहा तुम्हारी सूरत कितनी अच्छी है। आपने फरमाया मेरे रब ने यह सूरत रहम में बनाई थी। उसने कहा यूसुफ तुम्हारी सूरत मेरे जिस्म में हलूल कर चुकी है। आपने फरमाया इसमें शैतान तुम्हारी मुआविनत कर रहा है, तुम्हारी मदद कर रहा है। उसने कहा मैंने तुम्हारे लिए रेशम का बिस्तर बिछा दिया है, उठो और मेरी ख्वाहिश पूरी करो। आपने फरमाया फिर जन्नत से मेरा हिस्सा जाता रहेगा। उसने कहा मेरे साथ छुप जाओ। आपने फरमाया मेरे रब से कोई चीज़ नहीं छुप सकती। वो इसी तरह आपको मायल करती रही और आप इसी तरह गुरेज करते रहे। अब ये बातें अगर आप गौर करें एक लम्हे को, कि कोई गुनाह आपको अपनी तरफ यूं बुलाए तो आप उससे कैसे फाइट करेंगे? उस गुनाह को जलील कर दें, उस गुनाह को जलील कर दें। उसने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से जब एक बात कही तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने एक दूसरी बात कही कि उसके दिल से ये चीज़ उतर जाए, ये ख्वाहिश उतर जाए।
अच्छा, इमाम इब्ने अबी हातिम जो मुतवफ़ी हैं 327 हिजरी के, जिन्होंने ये तफसीर इमाम इब्ने अबी हातिम में रिवायत किया है, जैसा कि मैंने आपसे दूसरी किताबों का भी हवाला दिया, इसके अलावा इमाम वाहिदी ने, इमाम बगवी ने, इमाम कुर्तुबी ने, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और अज़ीज़ मिस्र की बीवी के दरमियान ये मुकालमा इसी तरह बयान किया है। अगरचे इस मुकालमे के बाज़ अज्ज़ा नाकाबिल फ़हम है उलमाए हदीस के नज़दीक, वो और फिर उलमाए मुख्तलिफ़ उलमा जो है आप समझ लें उनके नज़दीक इसके अंदर बाज़ इल्लतें हैं। वो कहते हैं कि देखो, अल्लाह ताला ने अम्बिया के जिस्म के खाने को ज़मीन पर हराम कर दिया है, और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि आंखें ज़मीन में बह जाएंगी, इनके चेहरे को मिट्टी खा जाएगी, तो ये क्या बात हुई, इसमें तो ये इल्लत मालूम होती है। तो फिर इसका उलमा ने जवाब भी दिया है, उन्होंने मुआफ़त पैदा की, उन्होंने कहा कि ये जो मामला है ये उनको तो समझ में आ सकता है जो नबूवत के मुकाम से आशना है, जो नबूवत के मुकाम से आशना नहीं है उनके समझाने को यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने, और सिचुएशन ऐसी थी यहाँ मुकाम नबूवत ज़ाहिर करते तो उसके दिल में आपकी कदर व मंजिलत और बढ़ जाती, इसलिए यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उसको आम इंसानों वाली बात बताई कि जिसकी तरफ तू रगबत कर रही है उसकी असल क्या है, उसको आम तौर पे बनाए, अपनी मंजिलत को ज़ाहिर नहीं किया। अगर अपनी मंजिलत को ज़ाहिर कर देते तो फिर बात और बिगड़ जाती। तो इसलिए उलमा ने इसकी यही तावील की है कि इसकी अगर ये रिवायत सही भी हो तो इसकी यही तावील हो सकती है कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ात से आम इंसान का इरादा किया हो। अच्छा, साथ साथ एक और नुक्ता भी इसमें आता है कि जब अज़ीज़ मिस्र की बीवी ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को गुनाह की दावत दी तो उन्होंने कहा अल्लाह की पनाह, माअज़ अल्लाह, वो मेरी परवरिश करने वाला, इन्नहु रब्बी अहसना मथवाई। एक कौल ये है कि इससे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मुराद ये थी कि वो अज़ीज़ मिस्र मेरी परवरिश करने वाला है, उसने मुझ पर बहुत एहसान किए, क्योंकि इन्नहु जो है उसका सीगा जो है वो अल्लाह की तरफ भी आ सकता है। एक तफसीर इसकी ये है कि अल्लाह मेरा पालनहार है, उसने मेरी इतनी जो है वो कहाँ से लेकर आया और मेरा कितना ख्याल रखा और किन हालात में मेरी मदद फरमाई, और इन्नहु का सीगा अज़ीज़ मिस्र की तरफ भी हो सकता है कि चूँकि अरबी ज़बान में जो लफ्ज़ रब है ना उससे सिर्फ यही मुराद नहीं होती कि परवरदिगार, रब से मुराद मालिक भी होता है, पालनहार भी होता है, तो इसी तरह जो है ना इसको आप कहते हैं बॉस को भी रब कहते हैं। अगर आप में से किसी ने अरब ममालिक में काम किया हो तो वहाँ बॉस को अरबाब कहते हैं, अरबाब। अच्छा, इसी तरह जो है ना घर के मालिक को भी रब का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, लेकिन वो इबादत के माने में नहीं इस्तेमाल होता, क्योंकि अरबी ज़बान में ना एक लफ्ज़ के कई माना होते हैं। अब जैसे मौला है, मौला का माना अल्लाह के लिए भी होता है, फिर मौला का माना जैसे मौला अली के लिए भी होता है, हुजूर ने अपने लिए भी लफ्ज़ मौला का इतलाक़ किया, और फिर मस्जिद के मौलवी साहब को भी आप मौलाना कहते हैं कि हमारे मौला। तो अब मौला का माना जो है वो मुख्तलिफ है, इसी तरह जो है रब का माना भी मुख्तलिफ माना में आता है, इसलिए बाज़ उलमा ने फिर इसका ये तर्जुमा भी किया, ये तशरीह भी की है कि अज़ीज़ मिस्र मेरी परवरिश करने वाला है, उसने मुझ पर एहसान किया और मेरी ताज़ीम व तकरीम करने का हुक्म भी दिया है। फिर ये किस कदर एहसान नाशनासी नाशुक्री और अजीब बेहयाई की बात होगी कि मैं ऐसे बेलौस मोहसिन की बीवी के साथ बदकारी करूं और उसकी इज्जत पर हाथ डालूं। और फिर एक कौल ये भी आता है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मुराद ये थी कि अल्लाह मेरी परवरिश करने वाला है, उसने मुझे बेशुमार नेमतें अता की हैं, तो मैं अपने रब की नाफरमानी करूँ और गुनाह का इर्तिकाब करूँ, मैं उस चीज़ से अल्लाह की पनाह में आता हूँ। तो बहरहाल अक्सर मुफस्सिरीन जो है उनका रुझान दूसरी तफसीर की तरफ ज़्यादा गया है कि इन्नहु रब्बी अहसना मथवाई, वो कहते हैं इससे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मुराद अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ थी। बारह, मखलूक से हया करके गुनाह से बाज रहने की बनिस्बत ये ज़्यादा काबिल सताइश बात है कि बंदा अल्लाह के डर से और उसके खौफ से और उसकी हया से गुनाह से बाज रहे, और पैगम्बर की शान के लायक भी यही है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अज़ीज़ मिस्र की बीवी के जवाब में तीन बातें ज़िक्र की। पहले फ़रमाया माअज़ अल्लाह, मैं इस गुनाह के इर्तिकाब से अल्लाह की पनाह में आता हूँ और मैं अल्लाह के अहकाम की इताअत करता हूँ, अगरचे तुमने मुझ पर बहुत एहसान किए और मुझे बहुत ताज़ीम व तकरीम के साथ रखा है, लेकिन तुमसे कहीं ज़्यादा मुझ पर अल्लाह के एहसान है और मुझ पर तुम्हारे हुक्म को मानने की बनस्बत अल्लाह के हुक्म को मानना ज़्यादा ये ज़रूरी है।
फिर फरमाया कि देखो वो मेरी परवरिश करने वाला है, इन्नहु रब्बी अहसना मथवाई, वो मेरी परवरिश करने वाला है। मशहूर तफसीर के मुताबिक इससे अजीज़ मिस्र को मुराद लिया जाए तो मानी इस तरह होगा कि मखलूक के हक की रियायत करना भी वाजिब है और अजीज़ मिस्र ने मुझ पर बहुत एहसान किए, अब इन एहसानात का बदला मैं इसकी इज्जत को पामाल करूँ तो ये किस कदर बुरी बात होगी। फिर फरमाया कि बेशक जालिम फलाह नहीं पाते, इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून। इसका मानी यह है कि इंसान पर वाजिब है कि वह अपने आप को ज़रर से बचाए। तुम जिस गुनाह की दावत दे रही हो इसकी लज्जत बहुत कम है और बहुत कम वक्त के लिए है, और इसके नतीजे में दुनिया में रुसवाई है और आखिरत का अजाब अलग है, और जब कलील लज्जत के मुकाबले में ज़रर शदीद हो तो फिर इस लज्जत को तर्क करना वाजिब है, और अगर इस लज्जत को तर्क ना किया जाए तो आखिरत में फलाह हासिल नहीं होगी। इसकी दूसरी तकरीर यह है कि जुल्म का माना है किसी चीज़ को उस जगह रखना जो उसका सही मुकाम ना हो और जायज़ महल ना हो। अल्लाह ताला ने मर्द में जो शहवत रखी है उसको खर्च करने का जायज़ और सही महल उसकी मनकूहा है। अगर कोई शख्स अपनी शहवत को अपनी मनकूहा के बजाय किसी और औरत पर खर्च करे तो ये जुल्म है और ऐसा करने वाला जालिम होगा, और जालिम फला नहीं पाते। अल्लाह ताला ने जालिमों के लिए दर्दनाक अज़ाब तैयार कर रखा है। सो इस हसीन तरतीब के साथ यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अज़ीज़ मिस्र की बीवी को यह हकीमाना और नासिहाना जवाब दिए, जिसका फिर अल्लाह ताला ने पिछली आयत में ज़िक्र भी किया है कि जब वो जवानी को पहुँच गया तो आतैनाहु हुक्मा व इल्मा, हिकमत भी अता की और इल्म भी अता किया, और इस आयत में अल्लाह ताला ने उसे बतौर सबूत भी पेश किया। फिर अल्लाह ताला ने अब जो अगली आया में फरमाया वन कज हम्मत बिह वहम बिहा लौला अर्रा बुरहान रब्बिह कذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصين। इस औरत ने उनसे गुनाह का कस्त कर लिया और उन्होंने इससे बचने का कस्त कर लिया, इसलिए कहता हूँ कि उलमा ने जब इसका तर्जुमा किया तो बाज़ ने क्या किया, और उस औरत ने इरादा किया आपका और आप भी इरादा कर लेते अगर उसका, अगर तो बाज़ ने इसका ये तर्जुमा किया, और बाज़ ने कहा कि नहीं, इसका सही तर्जुमा ये होगा कि उस औरत ने उनसे गुनाह का कस्त किया। इरादा तो बहुत मुश्किल वर्ड है क्योंकि यहाँ लफ्ज़ हम है। अगली आयत में जो लफ्ज़ इरादा आता है, अगली आयत अगर आपको याद हो तो मन अरादा बी अहली का सूअन, जो इरादा करे तुम्हारे अहल के साथ गुनाह का, तो मालूम ये होता है कि हम और इरादा अलग अलग अल्फाज हैं अरबी ज़बान में। इसलिए बाज़ लोग तर्जुमे में तो उर्दू का लफ्ज़ इरादा इस्तेमाल कर लेते हैं हम के लिए, और बाज़ लोग कस्त का लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन लफ्ज़ हम जो है ना उसको मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा इंशाअल्लाह ताला, कोशिश करूँगा कि बात समझाने की। तो इस औरत ने उनसे गुनाह का कस्त कर लिया और उन्होंने उससे बचने का कस्त कर लिया, ये नहीं कि उन्होंने भी माज़ अल्लाह कस्त कर लिया गुनाह करने का, ना ना, ये तो मुकाम नबूवत के ख़िलाफ़ बात हो गई। तो अगर वो अपने रब की दलील न देखते तो गुनाह में मुब्तला हो जाते, ये हमने इसलिए ताकि हम उनसे बदकारी और बेहयाई को दूर रखें, बेशक वो हमारे मुखलिस बंदों में से हैं। अब आया 24 में हम लफ्ज़ हम से पहले आगाज़ करते हैं कि हम का लुगवी और इस्तिलाही माने क्या है, और इसके मुतालिक फिर अहादीस मुबारक में क्या बात आती है। अल्लामा राग़िब अस्फ़हानी जो मुतवफ़ी हैं 502 हिजरी के, वो हम उस फ़िक्र को कहते हैं जिससे इंसान घुल जाता है। कहा जाता है अरबी ज़बान में कि चर्बी को पिघला दिया गया, हमम तशहम, और हम का मानी है दिल में किसी चीज़ का कस्त करना। कुरान मजीद में सूरतुल माईदा में भी ये लफ्ज़ आया है, इद हम कौमुन यबसुतु इलैकुम अईदियहुम, जब एक कौम ने यह कस्त किया कि वो लड़ने के लिए तुम्हारी तरफ हाथ बढ़ाएं। तो अल मुफरदात की जिल्द 2 सफ़ा 709 पर इमाम रागिब अस्फ़हानी इस राय का इजहार करते हैं। अच्छा, दिल में अचानक किसी चीज़ का ख्याल आ जाए तो उसको हाजिस कहते हैं, ये एक और वर्ड है हाजिस, और अगर बार बार किसी चीज़ का ख्याल आए तो उसको खातिर कहते हैं, और जब दिल उस चीज़ के मुतालिक सोचना शुरू कर दे और इसके हुसूल का मंसूबा बनाने लगे तो उसको हदीसु नफ्स कहते हैं, और जब उस काम को करने का राजे और गालिब कस्त हो और मरजू और मगलूब कस्त ना करने का हो कि मुबादा इसमें कोई ख़तरा हो, उसको हम कहते हैं।
और जब काम ना करने की मगलूब और मरजू जाने भी ख़त्म हो जाए और इंसान ये पक्का कस्त कर ले कि मैंने ये काम करना है, ख्वाह फ़ायदा हो या नुकसान, तो उसको आज़म और नीयत कहते हैं। और इंसान इसी आज़म का मुकल्लफ है। अगर गुनाह का हम किया जाए तो उस पर मुआखज़ा नहीं होता, लेकिन अगर गुनाह का अज़्म और उसकी नीयत की जाए तो उस पर मुआखज़ा होता है। ये तशरी मिरकात में मिल जाएगी आपको, जिल्द नंबर एक सफ़ा 243 पर। फिर जमल में भी आती है जिल्द नंबर एक सफ़ा 236 पर। तो इसमें लफ्ज़ हम से पहले के स्टेजेस भी बयान कर दिए गए, लफ्ज़ हम का भी बयान कर दिया गया और लफ्ज़ हम के बाद के स्टेजेस भी बयान कर दिए। तो हाजिस, फिर खातिर, फिर हदीस नफ्स, फिर हम, फिर इरादा, ये स्टेजेस आ गए। अच्छा, हम के मुतालिक अब हदीसें भी देख लेते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा वजल इरशाद फरमाता है, जब मेरा बंदा नेकी का हम करे, हम का लफ्ज़ है, कस्त करे और इस पर अमल ना करे, तो मैं इसकी एक नेकी लिख लेता हूँ। जब वो इस नेकी पर अमल करे तो मैं इसकी 10 से लेकर 700 तक नेकियाँ लिख लेता हूँ और इसकी दुगनी तक। और अगर मेरा बंदा मासियत का, गुनाह का कस्त करे और उस पर अमल ना करे, तो मैं इसकी वो मासियत नहीं लिखता, और अगर वो मासियत पर अमल करे तो मैं उसकी सिर्फ एक मासियत लिखता हूँ। ये मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायत है बुखारी और मुस्लिम की। मुस्नद इमाम अहमद में भी आती है, सुनन कुबरा इमाम नसाई की उसमें भी आती है, सही इब्ने हिब्बान में भी, कई कुतुब हदीस में मुहद्दिसीन ने इसे जमा किया। अच्छा, अज़ीज़ मिस्र ने हज़रत यूसुफ़ के साथ गुनाह का कस्त कर लिया था, वहम्मा बिहा, इस पर बात करते हैं, ठीक है। और वहम्मा बिहा का हमारे नज़दीक मुख्तार मानी यह है कि हज़रत यूसुफ़ ने इस गुनाह से अपने दामन बचाने का कस्त किया, इसलिए आपको मैंने दूसरा तर्जुमा दिया। और अगर वो अपने रब की दलील ना देख लेते तो गुनाह में मुब्तला हो जाते। जमहूर मुफस्सरीन के नज़दीक इस आयत का माना इस तरह है कि हज़रत यूसुफ़ भी गुनाह का इरादा कर लेते अगर वो अपने रब की दलील ना देख लेते। बहरहाल, अगर ये मानी भी हो तो अपने रब की दलील ना देखने की तकदीर पर हज़रत यूसुफ़ से जो कस्त सादिर हुआ या सादिर होता, बल्कि यूँ कहना चाहिए सादिर होता, तो वो हम के दर्जे में होता और गुनाह का अज़म ना होता। और जो चीज़ ममनू और मासियत है वो गुनाह का आज़म है, ना कि गुनाह का हम। इससे मालूम हुआ कि यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी आसमत में इस कदर रासिख थे और अपनी ज़ात में इस कदर कामिल और मुकम्मल थे कि एक हसीन और साहिब इक्तदार औरत ने उनको अपनी तरफ रागिब करने की पूरी कोशिश की और उनको हुसूल लज्जत की दावत दी, लेकिन उन्होंने खौफ खुदा के गलबे से उसकी दावत को मुस्तरद कर दिया। और ऐसे ही पाक बाज़ों के मुतालिक फिर हदीस में ये नवीद आती है, हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस दिन किसी का साया ना होगा उस दिन 7 आदमी अल्लाह के साए में होंगे। इमाम आदिल, वो शख्स जो अपने रब की इबादत में जवान हुआ, वो शख्स जिसका दिल मस्जिद में मुअल्लक रहता, वो 2 आदमी जो अल्लाह की मोहब्बत में मिले और अल्लाह की मोहब्बत में जुदा हों, और वो आदमी जिसको किसी साहिब मनसब और साहिब जमाल औरत ने गुनाह की दावत दी और वो कहे कि मैं अल्लाह से डरता हूँ, और वो शख्स जो छुपा कर सदका दे हत्ता के बाएँ हाथ को पता ना चले कि दाएँ ने क्या खर्च किया, और वह आदमी जो तन्हाई में अल्लाह को याद करे और उसकी आँखों से आंसू बह रहे हों। मुत्तफ़क़ुन अलैह बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, मुवत्ता इमाम मालिक और कई कुतुब हदीस में आती है। अब सवाल ये पैदा होता है, आया हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से गुनाह सादिर हुआ था या नहीं। बाज़ मुतकद्दिमीन मुफस्सरीन ने ऐसी रिवायतें लिखी हैं कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ज़िना का इर्तिकाब तो नहीं किया था, लेकिन ज़िना के तमाम मुकदमात में मुलव्विस हो गए थे। ऐसी खुराफात और ऐसी रिवायात से अल्लाह की पनाह चाहता हूँ। और इन लोगों ने फिर जब इस तरह की रिवायात को शामिल किया और उन्होंने दलाइल से अपने इस मकरू मौक़िफ़ को साबित किया है, पहले इन रिवायात को रमज़न इशारतन किनायतन आपके सामने रखूँगा, क्योंकि इनको बाइनी ही उसी तरह रखना जिस तरह के इसको इन्होंने अपनी किताबों में शामिल कर लिया है, दिल लरसता है भाई, तो मैं उनको उसी तरह दर्ज करने की हिम्मत नहीं पाता अपने अंदर। फिर इन रिवायात के सबूत में इनके दलाइल का ज़िक्र और फिर इनका रद्द जो है इंशाअल्लाह ताला कोशिश करूँगा। स्टार्ट करते हैं वहम्मा बिहा की बातिल तफसीरों से, जो इसकी ग़लत तफसीरें हैं। इमाम अबुल हसन अली बिन अहमद अल वाहिदी निशापुरी, जो मुतवफ़ी हैं अब से कोई 1000 साल पहले, वो लिखते हैं
468 हिजरी कि इब्ने अब्बास से सवाल किया गया कि हज़रत यूसुफ़ के हम की क्या कैफियत थी। उन्होंने कहा वो औरत चित लेट गई और हज़रत यूसुफ़ बैठ गए। इसके आगे हया सोच इबारत है और ये एक ऐसी बात है जो मैं आगे आपसे नहीं बयान कर सकता। एक अजीब सी बात है, आई मीन हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से मनकूल बात समझ में नहीं आती। और ये फिर सईद बिन जुबैर, दहाक, सुदई, मुजाहिद, इब्ने बज़्ज़ा, आमश और हसन बसरी का कौल है और यही मुतकद्दमीन का कौल है और मुतअख़्खिरीन ने दोनों कस्दों में फ़र्क किया है। अबुल अब्बास अहमद बिन यहया ने कहा इस औरत ने गुनाह का कस्द किया और अपने कस्द पर डटी रही और हज़रत यूसुफ़ ने भी मासियत का कस्द कर लिया था लेकिन उन्होंने मासियत का इर्तिकाब नहीं किया और ना इस पर इसरार किया, बस दोनों के हम में फ़र्क है। और इब्नुल अंबारी ने इसकी शरह में कहा इस औरत ने जिना का आज़म किया और हज़रत यूसुफ़ के कल्ब में मासियत का ख़तरा हुआ और हदीस से नफ्स भी आरिज़ हुई लेकिन इनके हम यानी कस्द पर गुनाह लाजिम नहीं आया, जैसे किसी नेक शख्स ने सख्त गर्मी के दिनों में रोज़ा रखा और उसको ठंडा और मीठा पानी दिखाई दे और उसके दिल में पानी पीने का ख्याल आए और वो इसका मंसूबा भी बनाए लेकिन वो खौफ खुदा की वजह से पानी ना पिए, तो इससे इस बात पर मुआखज़ा नहीं होगा इसके दिल में पानी पीने का ख्याल क्यों आया था। आई मीन इस तरह की बातें उन्होंने लिखी हैं। मैं आपको इसलिए पहले बातिल तफसीरें बता रहा हूँ, रमज़ान बता रहा हूँ, फिर उसके बाद उसका रद्द बताऊँगा। तो ये मैं आपके सामने सिर्फ वो इशारतन किनायतन वो बातें रख रहा हूँ। अच्छा, जुजाज कहते हैं कि मुफस्सिरीन का इस पर इत्तेफाक़ है कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने गुनाह का हम यानी कस्द कर लिया था और जिस तरह मर्द औरत के साथ इस काम को करने के लिए बैठता है वो इस तरह बैठ गए थे माज़ अल्लाह, क्योंकि उन्होंने कहा था कि वमा उबर्री नफ्सी नफ्सलाम मारतुम बिसु। इस आयत को भी एक्सप्लेन करूँगा अपने मुकाम पर कि मैं अपने नफ्स को बेकसूर नहीं कहता, बेशक नफ्स तो बुराई का बहुत हुक्म देने वाला है, सो उसके जिस पर मेरा रब रहम फरमाए, सिवाय उसके जिस पर मेरा रब रहम फरमाए, बेशक मेरा रब बहुत बख्शने वाला और बेहद रहम फरमाने वाला है। इब्नुल अंबारी ने कहा कि इस आयत की तफसीर में साहब और ताबईन से जो रिवायात हैं इनका हासिल ये है कि हज़रत यूसुफ़ ने गुनाह का कस्द कर लिया था और वो इसको इनका ऐब नहीं शुमार करते बल्कि हम ये कहते हैं कि उन्होंने गुनाह का कस्द करने के बावजूद अपने आप को नफ्स की ख्वाहिश पूरी करने से रोका और इनका यह इकदाम महज़ अल्लाह के खौफ और इनके अहकाम की तज़ीम की वजह से था। और जिन लोगों ने हज़रत यूसुफ़ के लिए गुनाह का कस्द साबित किया है वह हज़रत अली और हज़रत इब्ने अब्बास हैं और ताबईन में से वहाब इब्ने मुरब्बा और इब्ने सीरीन और दीगर भी लोग हैं और ये हज़रत अम्बिया के हकूक़ और अल्लाह के नज़दीक इनके बुलंद दर्जात को इन लोगों की बनस्बत बहुत ज़्यादा जानने वाले थे जिन्होंने हज़रत यूसुफ़ से गुनाह के कस्द की नफ़ी की है। हज़रत हसन बसरी ने कहा कि अल्लाह ने अम्बिया के गुनाहों का इसलिए जिक्र नहीं फरमाया कि इससे इनका ऐब बयान किया जाए लेकिन अल्लाह ने इनके गुनाहों का इसलिए जिक्र फरमाया ताकि तुम लोग अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। और अबू उबैद ने कहा कि जब अल्लाह गुनाहों से अम्बिया की तौबा कबूल फरमा लेता है तो वो तुम्हारी तौबा भी जल्द कबूल फरमा लेगा और अल्लाह ने फरमाया और वो भी इसका कस्द कर लेते अगर अपने रब की दलील ना देख लेते। अब ये तो हो गई इस वहम अबिया की बातिल तफसीरें, ठीक है, गलत तफसीरें। अब लौला रआ बुरहान रब्बे, लौला अर रआ बुरहान रब्बे, इसकी भी मैं आपको बातिल तफसीरें पहले बता दूं, बातिल से गलत तफसीरें जो है। और ये हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास की तरफ बाज हर कौल जो मंसूब है ना वो ठीक भी नहीं है, बाज गलत कौल भी हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास की तरफ मनकूल है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से और आमतुल मुफस्सरीन से ये एक बातिल जो तफसीर में है वो आता है कि हज़रत यूसुफ़ को हज़रत याकूब की सूरत की मिसाल दिखाई गई कि वो अपनी उंगली दांतों में दबाए हुए खड़े हैं और कह रहे हैं क्या तुम बदमाशों का सामल कर रहे हो हालांकि तुम्हारा नाम अंबिया में लिखा हुआ है। बस हज़रत यूसुफ़ को ये सुनकर हया आ गई। हसन बसरी ने कहा हज़रत जिब्राईल हज़रत याकूब की सूरत में मुतमस्सिल होकर आ गए थे और सईद बिन जुबैर ने हज़रत इब्ने अब्बास से रिवायत किया कि इनके लिए याकूब अलैहिस्सलाम मिसाली जिस्म में आए और इनके सीने पर हाथ मारा तो इनकी उंगलियों की पोरों से शहवत निकल गई। सुदई ने कहा कि हज़रत यूसुफ़ ने कहा कि हज़रत याकूब अपने घर में खड़े होकर कह रहे थे ए यूसुफ़ इससे बदकारी ना करो, तुम ऐसा शख्स जब तक बदकारी ना करे वो इस परिंदे की तरह है जो फ़िज़ा में उड़ रहा हो उसको कोई पकड़ ना सकता और जब वो बदकारी कर ले तो उस परिंदे की मिसल होगा जो मरने के बाद ज़मीन पर गिर जाए और अपने नफ्स से किसी चीज़ को दूर ना रख सके। और मुजाहिद ने इब्ने अब्बास से इस आयत की तफसीर में रिवायत किया कि हज़रत यूसुफ़ जब इस औरत के पास बैठ गए तो इनके सामने एक हाथ ज़ाहिर हुआ जिस पर लिखा था और बेशक तुम पर निगेबान मुकर्रर हैं वइन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन यअलमून मा तफ़अलून। मुअज़्ज़िज़ लिखने वाले वो जानते हैं जो कुछ
तुम करते हो। ये देखकर यूसुफ अलैहिस्सलाम उठकर भागे और जब इन दोनों के दिलों से दहशत दूर हो गई तो फिर लौट आए, वो लेट गई, हज़रत यूसुफ बैठ गए इनके सामने, फिर बाजू और बगैर जोड़ के एक हाथ ज़ाहिर हुआ जिस पर लिखा हुआ था वला तक़रबु ज़िना इन्नहु काना फाहिशतन वसा सबीला, और ज़िना के करीब ना जाओ बेशक वो बेहयाई और बहुत बुरा रास्ता है। अगेन बता रहा हूँ, बातिल तफसीरें हैं ये, ठीक है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम फिर उठकर भागे और वह औरत भी भागी, और जब इनके दिलों से दहशत दूर हो गई तो फिर पहली हालत पर लौट गए। तब फिर इसी तरह एक हाथ ज़ाहिर हुआ जिस पर लिखा था कि वत्तकु यौमन तुरजाउना फीही इलल्लाह, और उस दिन से डरो जिस दिन में अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे, फिर हर शख्स को इसके किए का अमाल का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा और फिर उन पर जुल्म ना किया जाएगा। और फिर वो दोनों फिर उठकर भागे और जब उनसे खौफ दूर हो गया तो फिर वो साबिका हालत की तरफ लौट आए। तब अल्लाह ने जिब्रील से कहा इससे पहले कि मेरा बंदा गुनाह में मुब्तला हो जाए इसको जाकर संभाल लो। तब जिब्रील अलैहिस्सलाम अपनी उंगली दांतों में दबाए हुए और कहा कि यूसुफ तुम जाहिलों का अमल कर रहे हो हालाँकि तुम्हारा नाम अम्बिया में लिखा हुआ है। तो ये भी एक बातिल तफसीर है। मैं बातिल तफसीरें क्यों आपको रमज़ान इशारतन बता रहा हूँ ताकि कल करा को आप कहीं ये सुने तो आपको पता हो कि ये गलत तफसीरें हैं, ये मुकाम नबूवत के ख़िलाफ़ तफसीरें हैं। वह हम बिहा और लौला और रा बुरहान रब्बिह की तफसीर में इन रिवायात को ज़िक्र करके मुफस्सरीन ने भी अपनी अपनी तसानीफ में दर्ज किया है कि इमाम अबू जाफ़र मोहम्मद बिन जरीर तबरी जो मुतवफ़ी हैं 310 हिजरी के, इमाम इब्ने अबी हातिम 327 हिजरी के, अच्छा इसी तरह इमाम समरकंदी जो अबू लैस नसर बिन मोहम्मद समरकंदी मुतवफ़ी 375 हिजरी के, तफसीर समरकंदी जिन्होंने लिखी है, और इमाम अल हुसैन बिन मसूद अल बगवी मुअल्लिम तंजील जिन्होंने लिखी इमाम बगवी ने, इसी तरह अल्लामा अब्दुर्रहमान बिन अली बिन मोहम्मद जोज़ी जो ज़ादुल मसीर जिन्होंने लिखी है, इसी तरह अल्लामा कुर्तुबी जो अल्लामा अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अहमद मालिक की कुर्तुबी हैं 668 हिजरी के, जिन्होंने अल जामे अल अहकाम अल कुरान लिखी है, इसी तरह क़ादी बैदावी उन्होंने लौला अर रा बुरहान रब्बी की तफसीर में इन रिवायात को दर्ज किया है। अनवारुत तंजील में मा इनायतुल क़ादी अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती ने दुर्रे मंसूर में इन्हें जमा किया है। तो इन सब रिवायात को दर्ज किया गया है। हम मेरे नज़दीक भी और अहले सुन्नत के, मैं तो कोई भी नहीं हूँ, अहले सुन्नत के उलमा के नज़दीक ये रिवायात बातिल और मर्दूद है, और ये वदा करने वालों ने जाली सनद बनाकर इन रिवायत को अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास और मौला अली से जोड़ा है और ऐसे सहाबा और अख्यार ताबईन की तरफ मंसूब कर दिया है, क्योंकि इन रिवायात से ज़ाहिर है इसमें इतनी इल्लत है, इन रिवायात में इस कदर कमज़ोरी है, इल्लत है कि ये बिलीव ही नहीं किया जा सकता कि सहाबा कराम ने ताबईन ने ऐसी बातें अंबिया के बारे में कही हों, हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। ये साफ लगता है कि बनाई हुई हैं और मंसूब की भी हैं। हुमन ये भी होता था उस ज़माने में जब रिवायतें मंसूब की जाती थी कि इतने बड़े लोगों के साथ मंसूब कर दो कि कोई उंगली ना उठा सके, और अंबिया कराम के मुकाम इफ़त असमत मुक़दस उनके साथ फिर ऐसे माज़ अल्लाह ऐसे गलत अल्फाज। मैं तो आपको इशारतन किनायतन बताया है ये रिवायतें, जब मैंने पढ़ी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि कोई ये बात कैसे लिख सकता है, बयान कर सकता है और अहले बैत से मंसूब कर सकता है, तो जुल्म है, ज़्यादती है। लेकिन ये वही कर सकते हैं जो शकीउल क़ल्ब हों, झूठे हों, क्योंकि ये नबूवत के शाया निशान नहीं है। कुरान करीम तो ये कहता है कि जब अजीज़ मिस्र की बीवी ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को गुनाह की दावत दी तो उन्होंने फरमाया अल्लाह की पनाह, उन्होंने कहा अल्लाह की पनाह, तो जो अल्लाह की पनाह मांगे उसकी तरफ फिर ऐसी बातें मंसूब करना, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। क़ाला मआज़ल्लाह, अभी बताया मैंने आपको आया नंबर 23 में, क़ाला मआज़ल्लाह अल्लाह की पनाह। तो बहरहाल कहने का मकसद है कि इन वदा करने वालों ने, वदाइन ने ऐसी नंगी खुराफात को यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब कर दिया है कि उलमाए हक के नज़दीक कुरान मजीद की ये एक आयत ही इन रिवायात के रद्द और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाक दामनी और गुनाहों से बरात के सबूत के लिए काफ़ी है कि क़ाल मआज़ल्लाह इन्नहु रब्बी अहसन मथवाय इन्नहु ला युफ्लिहुल ज़ालिमून। और फिर अल्लाह ताला क्या फरमाता है मजीद बरा अगली आयत में, इन्नहु मिन इबादिनल मुखलसीन, मुखलिसीन नहीं है मुखलसीन है, जिन्हें अल्लाह खास कर ले, जिन्हें अल्लाह खालिस कर ले। एक होता है ना मैं और आप अपने आप को खालिस करने के लिए मेहनत करें, वो मुखलिसीन है। एक वो है कि अल्लाह जिसे अपने लिए खालिस कर ले,
مخلصین ہیں جس کے لیے اتنا زبردست انتظام ہو اس کی طرف ایسی باتیں منسوب کرنا ہرگز ہرگز ٹھیک نہیں ہے۔ تو ہمارے مفسرین چونکہ روایات جمع کرنے کے دلدادہ ہوتے ہیں اور اسی وجہ سے انہوں نے اپنی تفسیروں میں ان روایات کو درج کر لیا، ورنہ ان کے دلوں میں انبیاء کی عظمت ہم سے بہت زیادہ تھی۔ یہ بات بھی میں آپ کو واضح کر دوں کہ بعض دفعہ ایک اور چیز ہوتی ہے، میں ہمارے ایک استاد کے ساتھ تفسیر کے درس میں تھا، وہ کہنے لگے کہ بیٹا یہ بعض تفسیریں نا تمہارے پڑھنے کی نہیں ہیں۔ میں کہا حضرت کیوں؟ کہا کیونکہ ابھی اس مقام پہ نہیں پہنچے ہو کہ تم روایتوں کو پرکھ سکو، یہ تفسیر علماء کے لیے لکھی گئی ہیں، اور ان تفسیروں میں بعض تفسیروں میں تو یہ بھی نہیں لکھا گیا کہ یہ روایتیں جو ہیں غلط ہیں، یہ روایتیں صحیح ہیں، یہ موضوع ہیں، یہ من گھڑت ہیں، یہ ضعیف ہیں، یہ حسن ہیں، یہ صحیح ہیں۔ یہ روایتیں ہیں، محدثین جب پڑھتے ہیں انہیں پتہ ہوتا ہے، وہ جب ان تفسیروں سے بیان کرتے ہیں تو وہ پھر اس چیز کو آگے بیان کرتے ہیں کہ بیٹا یہ روایت آتی ہے پر یہ روایت ٹھیک نہیں ہے۔ اچھا، در منصور میں ایسا بہت کام ہوا ہوا ہے، علامہ سیوطی نے بہت ساری روایات جمع کی ہیں، اور جب محدثین ان کو مفسرین صحیح معنوں میں جو علماء ہیں وہ جب ان حدیث جب وہ ان تفسیر کی کتابوں سے درس دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ بیٹا امام سیوطی نے یہ روایات جمع کی ہیں صرف اس لیے تاکہ حق و باطل کو چھانٹا جا سکے، یہ نہیں کہ وہ یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ یہ تمام روایات ٹھیک ہیں۔ تو اس لیے علماء وہ جو حدیث کا علم رکھتے ہیں، فن حدیث سے واقف ہوتے ہیں، پھر وہ ان روایات کو بیان کر کے ساتھ یہ بتا دیتے ہیں۔ تو اس لیے یہ حدیث کی کتابیں اور پھر اس کے بعد تفسیر کی یہ والی کتابیں یہ تمہارے لیے نہیں ہیں، عام آدمی کے لیے نہیں ہیں یہ کتابیں۔ تو خیر بہرحال اس لیے میں اس چیز کو واضح کرنا چاہتا تھا کہ ان کے نزدیک بھی انبیاء کرام کی عظمت بہت زیادہ تھی، انہوں نے یہ روایتیں اس لیے نہیں جمع کی اپنی کتابوں میں، مختلف اور ریزنز کی وجہ سے جمع کی ہوں گی، ان میں سے ایک آدھ دو ریزنز میں نے آپ کو بھی بتا دی۔ اچھا، علامہ ابو الحسن علی بن محمد الماوردی، جو علامہ ماوردی کے نام سے مشہور ہے، 450 ہجری میں آپ کی وفات ہوئی، اب سے کوئی 1000 سال قبل، وہ لولا الرآ برہان ربہ کی تفسیر میں تو یہی وضعی روایات جو ہے وہ درج کرتے ہیں۔ تو وہمہ بہا کے اکثر صحیح اور بعض غلط محامل بیان کرنا چاہتا ہوں میں، لیکن وہمہ بہا کی تفسیر میں بعض صحیح محامل بیان کیے اور بعض محامل غلط ہیں۔ تو اس بحث کو مکمل کرنے کی خاطر ان محامل کا میں ذکر کر رہا ہوں۔ وہ لکھتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ہم یعنی قصد کے متعلق 6 اقوال ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ بعض متاخرین نے کہا ہے کہ جب عزیز مصر کی بیوی نے یوسف علیہ السلام کو اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کی تو یوسف علیہ السلام نے اس کو مارنے کا قصد کیا، تو یوسف علیہ السلام کا قصد مارنے کا تھا، وہمہ بہا۔ اچھا، پھر وہ کہتے ہیں ایک اس کے اندر یہ قول ملتا ہے کہ قطرب نے کہا کہ اس عورت نے جب یوسف علیہ السلام سے اس کام کا قصد کیا، یہ مکمل کلام ہے، اس کے بعد نیا جملہ ہے، اس میں جزء مقدم ہے اور شرط مؤخر ہے، اور معنی اس طرح ہے کہ اگر انہوں نے اپنے رب کی برہان نہ دیکھی ہوتی تو وہ بھی اس عورت کا قصد کر لیتے۔ تیسری بات، تیسرا قول، اس عورت نے قضاء شہوت کا قصد کیا اور یوسف نے اپنی عفت پر قائم رہنے کا قصد کیا۔ چوتھا قول، حضرت یوسف نے جو اس عورت کا ہم کیا تھا وہ عزم اور ارادہ نہ تھا بلکہ وہ فعل اور ترک کا میلان تھا، اور حدیث نفس جو ہے نا، یہ جو دل کے خیالات ہوتے ہیں، اس میں اس وقت کوئی حرج نہیں ہے جب اس کے ساتھ عزم نہ ہو اور نہ اس کے بعد فعل کا ارتکاب۔ پانچواں قول، حضرت یوسف کے ہم سے یہ مراد یہ ہے کہ مردوں کے دلوں میں عورتوں کی شہوت سے جو طبعی تحریک ہوتی ہے وہ تحریک ہوئی اگرچہ وہ اسے اپنے آپ کو انہوں نے کنٹرول رکھتے ہوں۔ انہوں نے چھٹا قول جو آتا ہے کہ انہوں نے اس عورت سے بدکاری کا ہم کیا اور اس کا عزم کر لیا، حضرت ابن عباس نے کہا کہ انہوں نے بہرحال وہ پوری بات جو پہلے لکھی تھی۔ اب یہ جو ہے انہوں نے اس ضمن میں 6 قول نقل کیے۔ انبیاء علیہم السلام کو گناہگار قرار دینے کی توجیہات اور ان کے ابطال کا ذکر کرتا ہوں۔ اب علامہ ماوردی نے وہمہ بہا کا یہ چھٹا محمل جو بیان کیا ہے نا کہ انہوں نے اس عورت سے بدکاری کا ہم کیا معاذ اللہ اور اس کا عزم کر لیا، یہ قطعاً باطل اور مردود ہے، اور حضرت یوسف علیہ السلام کی شان میں گستاخی ہے، اور اس روایت کی حضرت عبداللہ ابن عباس کی طرف نسبت بھی وضعی ہے اور جعلی ہے، ان کا دامن اس جھوٹ سے اور تہمت سے پاک ہے۔ علامہ ماوردی نے اس باطل قول کو صحیح ثابت کرنے کے لیے بعض تاویلات بھی پیش کی کہ کہا گیا ہے کہ یہ ہم یعنی قصد و معصیت ہے اور انبیاء کے معاصی کی 3 توجیہات ہیں،
हर नबी को अल्लाह ने किसी गुनाह में मुब्तला किया ताकि वो अल्लाह से खौफ ज़दा रहे और जब भी इस गुनाह को याद करे तो खूब इबादत करने की कोशिश करे और अल्लाह के आफो रहमत की वसअत पर एतमाद करे। दूसरा, अल्लाह ने उनको गुनाहों में मुब्तला किया ताकि जब अल्लाह इनके गुनाहों से दरगुजर करे और आखिरत में इन्हें इनके गुनाहों की सज़ा न दे तो वह अपने ऊपर अल्लाह की नेमत को पहचाने। और तीसरा, अल्लाह ने अम्बिया को गुनाहों में इसलिए मुब्तला किया ताकि अल्लाह की रहमत से उम्मीद रखने में और गुनाहों पर तोबा करने में के बाद इस मुआफ़ी की तवक्को और मायूसी को तर्क करने में गुनाहगार लोग इनको अपना मुक्तदा करार दें। तो ये जो उन्होंने तीन तौजीहात बयान की है ना अपनी इस दलील में, ये बातिल तौजीहात हैं। अल-कंथ वल-उयून की जिल्द नंबर 3 सफ़ा 24-25 पर बातिल हैं। अच्छा, तमाम अम्बिया अलैहिमुस्सलाम मासूम हैं, इसको मैं आपको पहले बयान कर चुका हूँ सूरह बकरा की तफसीर में। अल्लाह ऐलान नबूवत से पहले भी और ऐलान नबूवत के बाद इनसे कोई गुनाह सादर नहीं होता, न सखीरा न कबीरा न सावन न आमदन न सूरतन न हकीकतन। अल्लामा मावर्दी ने अम्बिया अलैहिमुस्सलाम के गुनाहों को साबित करने की जो तीन तौजीहात जिक्र किए हैं ये बातिल और मर्दूद हैं। और अब मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम की असमत पर दलाइल पेश करना चाहता हूँ। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ गुनाह की तोहमत का रद्द और उसका इब्ताल, इन रिवायात में हर चंद के यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ सराहतन जिना की निस्बत नहीं की है, लेकिन ये सराहत की है कि हज़रत यूसुफ इस हराम काम के लिए तैयार होकर बैठ गए थे, माद अल्लाह, अल्लाह की परह। और जो चीज़ हराम हो इसका मुकदमा भी हराम होता है और अहराम का इरतकाब गुनाह कबीरा है। और तमाम अम्बिया कबायर और सगायर से मासूम। अम्बिया अलैहिस्सलाम की असमत पर मुफसल तफसीर मैं आपको पहले बयान कर चुका हूँ और भी मुख्तलिफ जगहों पर बयान कर चुका हूँ। इन रिवायात में जिन बुरे कामों की तरफ यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ निस्बत की गई है इनके रद्द और इब्ताल के लिए यही आयत काफ़ी है जो पहले आपसे जिक्र की कि वरावदत हुल्लती हुआ फ़ी बैतिहा नफ्सिही वग़ल्लक़त अल-अबवाब वक़ालत हैत लक क़ाल मआद अल्लाह। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह की पनाह, वो मेरी परवरिश करने वाला है, उसने मुझे इज्जत दी, बेशक जालिम लोग फला नहीं पाते। तो किस कदर रंज और अफसोस की बात है कि जब अजीज़ मिस्र की बीवी ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को दावत गुनाह दी तो उन्होंने इसको सख्ती से रद्द कर दिया और अपने रब के इनाम और इकराम का जिक्र किया और इस काम को जुल्म करार दिया। ऐसे पाकबाज मुकद्दस और अल्लाह से डरने वाले नबी के मुतालिक ऐसी हयासोज और बेहुदा रिवायतें जिक्र की जाएँ, शर्म की बात है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की गुनाहों से बरात से मुतालिक अगली आयत भी अगर आप देखें तो अल्लाह ताला क्या फरमाता है। अल्लाह ताला फरमाता है कदालिका लिनसरिफ अनहु सूअ वल फहशा, और हमने इसलिए ताकि हम उनको बेहयाई और बदकारी से दूर रखें। तो इन रिवायात में जो फोहश अफ़्याल अफ़ाल जो है वो यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब किए गए हैं, क्या वो बेहयाई और बदकारी के काम नहीं है? गौर करो ना यार, कि अजनबी और नामहरम औरत के सामने एक मर्द का बरहना होना फुहाशी और बेहयाई नहीं है? अल्लाह ताला तो फरमाता है हमने यूसुफ को बेहयाई और बदकारी से दूर रखा और इन वदा करने वालों ने ऐन बेहयाई और बदकारी को अपनी जाली रिवायात में हज़रत यूसुफ की तरफ मंसूब कर दिया कि माद अल्लाह लेट गए थे, बैठ गए थे, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम, और बार बार आ गए, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। और हैरत उन मुफस्सिरीन पर भी है जिन्होंने इन रिवायत को तक़वियत पहुँचाने के लिए अम्बिया के लिए पहले गुनाहों को माना फिर गुनाहों की तौजीहात की। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नहु मिन इबादी नल मुखलसीन, बेशक वो हमारे मुखलिस बंदों में से। और जो अल्लाह के मुखलिस बंदे हैं उनके मुतालिक शैतान भी एतराफ़ इकरार करता है कि वो उनको गुमराह नहीं कर सकेगा। सूरह साद में قال فبعزتك لأغوينهم مجمعين إلا عبادك منهم المخلصين, शैतान ने कहा तेरी इज्जत की कसम मैं इन सबको ज़रूर गुमराह कर दूंगा, हाँ सिवाय उनके जो तेरे मुखलस बंदे होंगे, तेरे मुखलस जिन्हें तू खास कर ले। मुखलस अरबी में मुखलस का लफ्ज़ है। अल्लाह की देखे ना, यूसुफ अलैहिस्सलाम के पाक दामन होने पर मुतअद्दिद गवाहियाँ शहादतें मौजूद हैं। अल्लाह ताला की गवाही से हज़रत यूसुफ से इन गुनाहों की तोहमत दूर हो गई। अलावा जी मखलूक ने भी हज़रत यूसुफ की बरात पर गवाही दी, क्योंकि इस वाक़े में जो लोग मुब्तला हैं इनमें ख़ुद हज़रत यूसुफ और अजीज़ मिस्र की बीवी है, उसका खावंद है और अजीज़ मिस्र की बीवी के ख़ानदान का एक गवाह है, और सब ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाकदामनी और पारसाई को बयान किया।
हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया हिया रावदतनी अन नफ्सी, ये औरत, ये आयत नंबर 26 में आएगा, ये औरत खुद मुझे बहका रही थी। तो एक बात तो ये हो गई कि दूसरी बात रब्बिस सिजन अहब्बु इलैया मिम्मा यदउननी इलैह, ऐ मेरे रब जिस काम की तरफ ये औरतें मुझे दावत दे रही हैं इसकी बनिस्बत मुझे कैद ज़्यादा पसंद है। ये तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ से होगी ना बात। अब अजीज़ मिस्र की बीवी ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तोहमत से बरात का इजहार सूरह यूसुफ में मौजूद है وَلَقَدْ رَاوَدْتُهُ عَن نَفْسِهِ فَاسْتَعْصَمْ, बेशक मैंने इसको बहकाया और इसने अपने आप को गुनाह से बचाए रखा। और सूरह यूसुफ ही में है قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين, अजीज मिस्र की बीवी ने कहा कि अब तो हक जाहिर हो गया है, मैंने ही इनको बहकाया था और बेशक वो सच्चों में से। अच्छा, अजीज मिस्र ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बरात का ऐलान इस तरह किया قال إنه من كيدكم إن كيدكن عظيم, उसने कहा बेशक ये तुम औरतों की गहरी साजिश है और यकीनन तुम्हारी साजिश बहुत बड़ी है। यूसुफ तुम इस बात से दरगुजर करो। يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين, ऐ यूसुफ तुम इस बात से दरगुजर करो और ऐ औरत तुम अपने जुर्म की माफ़ी तलब करो, बेशक तुम ही खताकारों में से हो। तो ये तीन गवाहियाँ हो गईं। चौथी, और गवाहों ने इस तरह बरात की وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين, और इस औरत के खानदान में से गवाह ने गवाही दी कि अगर इनका कुर्ता आगे से फटा हुआ हो तो औरत सच्ची है और वो झूठ बोलने वालों में से, और अगर इनका कुर्ता पीछे से फटा हो दुबुरिन तो फिर औरत झूठी है और वो सच्चों में से। तो ये तो गवाहियां घर की हो गई सारी। घर वाले तो कह रहे हैं जिनके साथ मामला पेश आया जो वहां लोग मौजूद हैं कहते हैं यूसुफ सच्चा है, यूसुफ पाक है, यूसुफ गुनाहों से बरी है, और माज़ अल्लाह फिर ऐसी झूठी मनघड़त रिवायतें फिर बयान भी की जाएं और लिखी भी जाएं और मजालिस में ज़िक्र भी की जाए। अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। अब आप देखें कि लौला, ये जो अल्फाज आते हैं कि लौला अर्रा बुरहान रब्बे, इसको ज़िक्र करने का फ़ायदा, एक सवाल ये किया जाता है कि देखें अगर हज़रत यूसुफ ने गुनाह का कस नहीं किया था बल्कि गुनाह से बचने का कस किया था तो फिर इसके बाद ये ज़िक्र करने का क्या फ़ायदा कि अगर वो अपने रब की बुरहान ना देखते। क्योंकि देखे ना उलमा ने इसको फ़र्क किया वलकद हम्मत भी व हम बिहा, कि औरत ने एक हम किया, यूसुफ ने एक हम किया, अगर दोनों का हम एक होता तो अल्लाह ताला दोनों के हम को जोड़ देता तस्निया के सीखे से, लेकिन अल्लाह ने दोनों के हम को जुदा रखा तो यानी कि दोनों का हम भी जुदा था इसलिए हम भी जुदा रखा। तो फिर आगे ये क्यों कहा कि अगर वो तो अगर से फिर पहली वाली बात डाउटफुल होगी ना, तो अगर वो अपने रब की बुरहान ना देखते तो फिर उलमा इस पे कहते हैं कि भाई अगर आप ग्रामेटिकली इसका जवाब पूछते हैं तो इसकी जजा महजूफ है, और वो ये है कि फिर वो मासियत में मुब्तला हो जाते हैं फिर वो, और इसके ज़िक्र करने का फ़ायदा ये है कि उन्होंने जो गुनाह का कस्त नहीं किया था उसकी वजह ये नहीं थी कि उनमें औरतों की तरफ रग़बत करने का वादा नहीं था या वो औरतों के साथ इस फितरी फेल पर कादिर नहीं थे, बल्कि इसकी वजह ये थी कि उन्होंने अपने रब के दीन और उसकी शरीयत के बराहीन और दलाइल का इल्म था उन्हें, और ये वो जानते थे कि अल्लाह ताला ने नामहरम और अजनबी औरतों से ख्वाहिश नफ्स पूरी करने को हराम करार दिया है, और वो अल्लाह के नबी थे और नबी को मखलूक में सबसे ज़्यादा अल्लाह का खौफ होता है। बस उन्होंने जो बदकारी और गुनाह से बचने का कस्त किया उसकी वजह ये नहीं थी कि वो बदकारी पर कादिर न थे, बल्कि उसकी वजह ये थी कि वो अल्लाह की शरीयत की बुरहान से वाकिफ थे और उन्हें मालूम था कि अजनबी औरत से ख्वाहिश नफ्स पूरी करना हराम है। ये माना है इसका। इसलिए मैं आपसे पहले इस दर्स के शुरू में कहा बहुत मुश्किल आयत है और बहुत मुश्किल आयात हैं, इसलिए इनको बड़ा बैलेंस करके चलना पड़ेगा। इसलिए दर्स बहुत लंबा है और इसको तवील भी इसीलिए मैं कर रहा हूँ कि तवालत के साथ एक ही दर्स में आप पर ये सारी बात वाज़ह हो जाए। अच्छा, अब आ जाएं इमाम राज़ी क्या लिखते हैं इस बारे में।
उन्होंने भी इसी तरह लिखा है कि हज़रत यूसुफ़ के कस्त का दूसरा महमल ये है कि अज़ीज़ मिस्र की बीवी ने आपसे हुसूल लज़्ज़त का कस्त किया और आपने उसको इस काम को मना करने और डांटने का कस्त किया। अगर ये कहा जाए कि सूरत में इस कौल का क्या फ़ायदा होगा कि अगर वो अपने रब की बुरहान ना देखते, तो इसका जवाब यह है कि सूरत में इसका फ़ायदा यह है कि अल्लाह ने हज़रत यूसुफ़ को इस पर मुतल्ला किया कि अगर आपने इस औरत को हुसूल लज़्ज़त से मना किया और डांटा तो यह आपको बदनाम करने की कोशिश करेगी और आपको क़ैद करा देगी। सो आपका बदनामी और क़ैद में मुब्तला होना इस फोहश काम में मुब्तला होने से बेहतर है, क्योंकि अंजाम कार आपकी बरात और नेकनामी भी ज़ाहिर हो जाएगी और आपको क़ैद से रिहाई भी मिल जाएगी। और अगर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को इस चीज़ का इल्म ना होता तो आप मासियत में मुब्तला हो जाते। ये बात उन्होंने यूँ लिखी है इमाम राज़ी ने। तो लौला रआ बुरहान रब्बी के फिर मज़ीद महामिल भी हैं कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने रब की जो बुरहान देखी थी इसके दो महमल हैं, तो वो हैं जिनका मैंने आपसे ज़िक्र भी किया। इसके अलावा भी और कई महमल हैं। एक ये उलमा ये भी लिखते हैं कि रब की बुरहान से मुराद नबूवत है, जो बेहयाई और गुनाह के कामों से रोकती है, माने होती है, और इसकी दलील यह है कि अंबिया को इसलिए भेजा गया है कि वो मखलूक को बुरे कामों और गुनाहों से मना करें। अगर वो लोगों को बुरे कामों से मना करें और ख़ुद किसी बड़ी बुराई में मुलव्वस हों तो अल्लाह ताला की इस वईद में वो भी दाखिल हो जाएंगे जो कुरान में आती है कि ईमान वालों ऐसी बात तुम क्यों कहते हो जिस पर ख़ुद अमल नहीं करते कि याय्युहल्लज़ीन आमनू लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून कबूरा मक़्तन इंदल्लाहि अन तक़ूलू मा ला तफ़अलून। अल्लाह के नज़दीक ये सख्त नाराज़गी का मौजिब है कि तुम ऐसी बात कहो जिस पर ख़ुद अमल नहीं करते। और अल्लाह ताला ने यहूद की इस बात पर मज़म्मत की है कि वो जो कुछ कहते थे इसके मुवाफिक अमल न करते थे। सूरह बकरा में है ना, अच्छा अमरूना नास बिल बिर्र व तंसौना अनफुसकुम, लोगों को नेकी की तरफ बुलाते हो ख़ुद को भूल जाते हो। और जो चीज़ यहूद के हक़ में बाएसे मज़म्मत हो वो उस रसूल की तरफ कैसे मंसूब हो सकती है जिसकी ताईद मौजज़ात से की गई हो। तो एक इसका जवाब उलमा ने ये दिया है। दूसरा एक और कौल ज़मीन में ये भी आता है कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ये बताया गया था कि शरीयत में ज़िना हराम है और इनको इसके दलाइल पर मुतल्ला किया गया था, और ज़ानी के लिए दुनिया में जो सज़ा मुकर्रर की गई और आखिरत में उस पर जो अज़ाब दिया गया, तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को इन तमाम उमूर पर मुतल्ला किया गया था। फिर तीसरी बात ये आती है कि अल्लाह ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ये बताया था कि अल्लाह ने अम्बिया को बुरे इखलाक से पाक और साफ़ रखा है, और बल्कि जो नफूस कुदसिया अम्बिया अलैहिमुस्सलाम से मुत्तसिल होते हैं अल्लाह उनको भी बुरी आदतों और बुरे कामों से महफूज रखता है। अल्लाह ताला का इरशाद पाक है सूरतुल अहज़ाब में कि इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुदहिमा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत वयुतहिरकुम तत्हीरा। अल्लाह यही इरादा फरमाता है कि ऐ रसूल के घर वालों, वो तुमसे हर किस्म की नापाकी को दूर फरमा दे और वो तुम्हें अच्छी तरह पाक साफ़ रखे। क्यों? क्योंकि यहाँ रसूल की नस्बत आ गई। वो नफूस से कुदसिया जो अम्बिया से मुत्तसिल होते हैं उनके लिए फिर इंतज़ाम भी ख़ास होता है। अच्छा, अब आ जाए इसी आया मुबारक में सू का लफ्ज़ भी है, फाशा का लफ्ज़ भी है और मुखलसीन का लफ्ज़ भी है। क्यों? अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि ये हमने इसलिए किया ताकि हम उनसे सू को और फहशा को दूर रखें और बेशक वो हमारे मुखलिस बंदों में से। अब सवाल ये पैदा होता है कि लफ्ज़ सू और लफ्ज़ फहशा में क्या फ़र्क है? यानी सू तो कहते हैं बुराई को और फहश कहते हैं बेहयाई को। तो अब उलमा ने यह भी लिखा है कि सू का जो है ये माना भी निकलता है कि हाथ का जुर्म, और फहशा का माना है ज़िना। और एक फ़र्क ये भी उलमा ने बयान किया है कि सू का मानी है ज़िना के मुबादी और मुकदमात, मसलन बोसो किनार और शहवत से देखना, और फहशा का माना है ज़िना। ये तफसीर कबीर में आते हैं मानी। अच्छा, तीसरा फ़र्क जो अलजामिउल अहकामिल कुरान में आता है वो ये है कि सू का मानी है शहवत और फहशा का मानी है बगलगीर होना। फिर चौथा मानी भी आता है कि फ़र्क ये है कि सू का माना है बुरी बातों का ज़िक्र और फहशा का मानी है ज़िना। और पांचवा मानी या फ़र्क यह आता है कि सू का मानी है अपने साथी की खयानत करना और फहशा का मानी है बेहयाई का मुर्तकिब होना। अच्छा, मुखलसीन की किरात जो है लाम की ज़ेर के साथ भी है, मुखलसीन के साथ भी किरात मौजूद है और लाम की ज़बर के साथ भी किरात मौजूद है। मुखलसीन दोनों मेरा मुराद में दोनों मौजूद हैं। अगर लाम की ज़ेर के साथ किरात हो तो इससे मुराद जिन लोगों ने इखलास के साथ अल्लाह की इताअत की, और अगर लाम पर ज़बर के साथ किरात हो तो इससे मुराद जिन लोगों को अल्लाह ने अपनी रिसालत के लिए चुन लिया। तो ये अनवारुत तंजील में ये माना आते हैं, इसलिए मैंने आपको मुखलसीन और मुखलसीन के दरमियान फ़र्क पहले बता दिया था। अब रही बात कि वो दौड़े दोनों दरवाजे की तरफ जो अगली आया मुबारका है,
जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم। वो दोनों दरवाजे की तरफ दौड़े, उस औरत ने उनकी कमीज पीछे से फाड़ डाली और इन दोनों ने इस औरत के खावन को दरवाजे के करीब पाया। उस औरत ने कहा उस शख्स की सज़ा क्या होनी चाहिए जो आपकी अहलिया के साथ बुराई का इरादा करे, सिवाय इसके कि इसको कैद किया जाए या इसको दर्दनाक आदाब दिया जाए। अब इसमें हम देखते हैं कि अजीज़ मिस्र की बीवी का हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगाना, अभी तो मोहब्बत के बड़े बड़े दावे कर रही थी और अभी एकदम पलट गई। यानी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और वो औरत हर दो शख्स एक दूसरे से आगे निकलने के लिए दरवाजे की तरफ दौड़े, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बचने के लिए और वो पकड़ने के लिए। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का इरादा था कि वो जल्दी से आगे निकल जाएं ताकि दरवाज़ों से बाहर जाकर इस औरत के बिछाए हुए बदकारी के जाल से निकल जाएं, और उस औरत का इरादा था कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को निकलना नहीं थे। इसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पा लिया और पीछे से उनकी कमीज़ पकड़ कर खींची और ज़ोर से खींचने से वो कमीज़ फट गई, क्योंकि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भाग रहे थे और वो पीछे से खींच रही थी, और इस ज़ोर से उसने वो कमीज़ पीछे से खींची कि वो फट गई। और जब वो दोनों दरवाजे से बाहर निकले तो दरवाजे के करीब उसका शौहर खड़ा था। उस औरत ने अपना जुर्म छुपाने के लिए और हज़रत यूसुफ़ पर झूठा इल्ज़ाम लगाने के लिए बोलने में पहल की और कहने लगी उस शख्स की क्या सज़ा होनी चाहिए जो आपकी अहलिया के साथ बुराई का इरादा करे, सिवाय इसके कि इसको कैद किया जाए या इसको कोई दर्दनाक अजाब दिया जाए, यानी कोड़े वगैरह लगाए जाए। अजीज़ मिस्र की बीवी को हज़रत यूसुफ़ से शदीद मोहब्बत थी, इस वजह से इसने पहले कैद में डालने का ज़िक्र किया, फिर इसके बाद उनको सज़ा देने का ज़िक्र किया, क्योंकि मुहिब ये नहीं चाहता कि उसके महबूब को अजियत पहुंचाई जाए। इस औरत ने सराहतन ये नहीं कहा कि यूसुफ़ का मेरे साथ जिना का इरादा था, बल्कि यूँ कहा कि इसने मेरे साथ बुराई का इरादा किया, यानी अल्फाज के साथ खेल रही थी। क्योंकि जब उसने ये देखा कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपनी नौजवानी की उम्र, कुव्वत और ज़ोर के कमाल और शहवत की इंतहा के बावजूद अपने आप को गुनाह में मुलव्वस होने से बचाया है, तो उसको हया आई कि वो इनकी तरफ सराहतन जिना की निस्बत कैसे करे। इसलिए उसने किनायतन और तारीस के साथ कहा कि इसने मेरे साथ बुराई का इरादा किया, वो भी झूठ था। और ये भी हो सकता है कि जब इसने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को गुनाह की तरगीब दी और अपनी तरफ माइल करना और रुझाना चाहा और इसके जवाब में यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उसको सख्ती से मना किया, डांटा, तो उसको इसने बुराई के साथ ताबीर किया और अपने खावन के जहन में ये डाला कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम इनसे बदकारी करना चाहते थे। तो ये तफसील जो है इन मानों में ये ज़ादुल मसीर में मौजूद है और तफसीर कबीर में मौजूद है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि यूसुफ़ ने कहा कि इसने मेरे साथ बुराई का इरादा किया। तो अब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जो अगली आया मुबारक है उसमें इस बात का इजहार किया कि काला हिया रावदतनी अन नफ्सी, इसने मुझे बुराई की तरफ उकसाया, इसने मुझे बुराई की तरफ रागिब किया था। इस औरत के ख़ानदान में से ही एक शख्स ने गवाही दी, अल्लाह फरमाता है वह शहीद शाहिद मिन अहलिहा इन काना कमीसो कुद्दा मिन कबुल फसदकत व हुआ मिन अलकादिबीन। तो उसके ख़ानदान ही में से एक शख्स ने कहा कि भाई देखें, अगर तो कमीस को देखें कि वो फटी हुई कहाँ से है, अगर वो फटी हुई एक ऐसी जगह से है जिसका ताल्लुक जो है इसके फ्रंट से है, तो यानी कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो है वो कस्त कर रहे थे और वो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रही थी, कमीज़ फटी है सामने से, तो फिर ये सच्ची है वो झूठा है। वह इनकाना कमीसु मिन कुद्दा मिन दुबुरिन फकदबद व हुआ मिन अस्सादिकीन, अगर पीछे से फटी है तो इसका मतलब ये औरत झूठी है और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम सच्चे। तो अब जो है इसके ऊपर फिर उलमा कहते हैं कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की तोहमत से बरात और इनके सिद्क शवाहिद में यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इब्तदाएं इस औरत का पर्दाफाश नहीं किया, लेकिन जब उन्होंने देखा कि उनकी अपनी इज्जत और पाक दामनी पर हर्फ आ रहा है, तो उन्होंने हकीकत हाल से यूँ खबरदार किया। और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सिद्क और आपकी पाक दामनी पर मुतअद्दिद शवाहिद थे, उनमें से बात शवाहिद तो ये हैं कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बज़ाहिर अजीज़ मिस्र के परवरदा गुला और ग़ुलाम थे, और जो शख्स परवरदा और ग़ुलाम हो इसका अपने मालिक पर इस हद तक तसल्लुत और तसव्वुर तसरफ़ नहीं होता और वो इसकी इज़्ज़त और नामूस पर हमला करने की जुरत नहीं करता।
दूसरी बात यह कि अजीज़ मिस्र और इस औरत के चचाजाद भाई ने यह देखा कि हज़रत यूसुफ़ बहुत तेज़ी से दरवाजे की तरफ निकलने के लिए भाग रहे थे और औरत इनके पीछे भाग रही थी। इससे वाज़ह तौर पर पता चलता है कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उससे जान छुड़ा रहे थे और वह औरत उनकी दरपे थी। अगर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम इसकी इज्जत पर हाथ डालने वाले होते तो मामला उल्टा होता, वो औरत भाग रही होती और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उसके पीछे होते। इसी तरह जो है मुफ्ती मोहम्मद हुसैन नईमी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि उस औरत ने तो सातों कमरों में ताले लगा दिए थे और दरवाज़े भी बंद कर दिए थे। फिर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को इससे भागने का मौका कैसे मिला? तो उन्होंने फरमाया कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने दिल में अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह मुझे इस औरत से बचा और इस गुनाह से बचने के लिए जो कुछ मैं कर सकता हूँ और जो कुछ मेरी कुदरत में है वो मैं करता हूँ और जो मैं नहीं कर सकता तो वो तू कर दे। सो उन्होंने भागना शुरू किया और बंद कमरों के दरवाज़े खुलते चले गए। और अल्लाह का हर मामले में यही तरीक़ा है, जो कुछ बंदा कर सकता है वो बंदा करे और जो बंदा नहीं कर सकता वो अल्लाह ताला करता है, वो रहम होता है अल्लाह का उस पर। अब आप देखिए ना कि गल्ले की पैदावार के लिए ज़मीन में हल चलता है, बीज बोया जाता है, खेत में पानी दिया जाता है, इसके पकने के लिए सूरज की हरारत होती है, जायके के लिए चांद की किरणें होती हैं, पानी के हुसूल के लिए बारिश और दाने को भूसे से अलग करने के लिए हवाओं की ज़रूरत होती है। तो सूरज, चाँद, बारिश और हवाएँ इंसान की कुदरत में तो नहीं है, तो जो काम इसकी कुदरत में नहीं है उनको अल्लाह ताला कर देता है। तो भागना हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कुदरत में था, उन्होंने भागना शुरू किया, अल्लाह ने फिर बंद दरवाज़े खोलने शुरू कर दिए। अच्छा, तीसरी बात जो ज़मीन में आती है कि अजीज़ मिस्र और इस औरत के आमजादे ने, यानी कि चचाजाद ने देखा कि इस औरत ने मुकम्मल तौर पर बनाव सिंगार किया हुआ था और ख़ुद को बनाया और संवारा हुआ था, जबकि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर जीनत का कोई असर नहीं था। वो इसी तरह मामूल के मुताबिक हालत में थे जिस तरह रोज़ होते थे। इससे ज़ाहिर होता है कि इस और काम की दावत औरत की तरफ से हुई, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपना दामन बचाया। चौथी बात, अजीज़ मिस्र ने मुशाहिदा किया था कि हज़रत यूसुफ़ एक तवील मुद्दत तक इनके पास रहे और उन्होंने हमेशा यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सदाकत और शराफत का पैकर पाया और कभी इनमें गैर शाइस्ता और गैर मुतवाजन काम नहीं देखा, और ये हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की पाकिजगी की वाज़ह दलील थी। अच्छा, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम इस ज़मीन में पाँचवीं बात जो लिखते हैं उलमा, वो ये कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने नहायत बेबाकी से, बेधड़क और दो टोक अल्फाज में कहा कि ये मुझे अपनी तरफ रागिब कर रही थी, जबकि इस औरत ने एक जुमला ऐसा कहा जो मुबहम था, छुपा हुआ था, और कहा कि इस शख्स की क्या सज़ा होनी चाहिए जो आपकी अहलिया के साथ बुराई का इरादा करे, क्योंकि जो मुजरिम होता है वो बहरहाल दिल में डरता है। फिर एक छठी बात जो उलमा ने लिखी इस ज़मीन में, वो ये लिखी कि ये भी कहा गया है कि इस औरत का खावंद आजिज़ था, यानी कि नामर्द था, और इस औरत में तलब शहवत के आसार भरपूर थे, लिहाजा इस फितने की इस औरत की तरफ निस्बत करना ही ज़्यादा मुनासिब था। और चूँकि तमाम क़राइन हज़रत यूसुफ़ की सदाकत पर दलालत करते थे और इस औरत को मुजरिम साबित करते थे, इसलिए अजीज़ मिस्र ने तवक्कुफ़ और सुकूत किया, क्योंकि उसने जान लिया कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम सच्चे हैं और ये औरत झूठी है। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की सदाकत पर एक और दलील ज़ाहिर फरमाई, जिससे ये क़राइन और कवी हो गए और ये ज़ाहिर हो गया कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम इस इल्ज़ाम से बरी हैं और ये औरत ही मुजरिम है। और वो खारजी शहादत ये है, इस औरत के ख़ानदान में से, यानी खारजी से मुराद बाहर की शहादत, घर वालों से बाहर की शहादत, इस औरत के ख़ानदान में से एक शख्स ने गवाही दी कि अगर यूसुफ की कमीज आगे से फटी हुई तो औरत सच्ची, यूसुफ झूठा, और अगर इसकी कमीज पीछे से फटी हुई है तो औरत झूठी है और यूसुफ सच्चों में, जैसे कुरान बयान करता है आया नंबर 27 में सूरह यूसुफ की। तो इस शाहिद के मुतालिक फिर दो अकवाल हैं, एक ये कि ये एक नौजाइदा बच्चा था जो पालने में था, उसने ये गवाही दी थी। हज़रत इब्ने अब्बास ने फरमाया कि चार बच्चों ने पालने में कलाम किया है, एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा इब्ने मरियम, एक साहिब जुरैज का जो मामला था उसमें जो बच्चा था, एक हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के मामले में एक बच्चा था, और फिरौन की बेटी की मशाता का बेटा। ये मुस्नद इमाम अहमद में रिवायत आती है, फिर मुस्नद अबू याला में, फिर जामिउल बयान में, तफसीर इब्न अबी हातिम में, इसी तरह और कई कुतुब में आती है, मुख्तलिफ़ ताबईन से रिवायत है। अच्छा, फिर एक इसमें ये भी एक दूसरा कौल ये आता है, वो शाहिद इस औरत का चचाजाद था और वो बहुत अक्लमंद आदमी था, दाना आदमी था। इत्तेफाक से वो उस वक्त अजीज़ मिस्र के साथ उस औरत के पास जा रहा था, उसने कहा हमने दरवाज़े के पीछे कुटाहट और कमीज़ फटने की आवाज़ सुनी है, मगर हमको ये मालूम नहीं कि कौन किसके आगे था, अगर कमीज़ आगे से फटी है तो ऐ औरत तू सच्ची है, और अगर कमीज़ पीछे से फटी है तो मर्द सच्चा है, और ऐ औरत तू झूठी है। फिर जब उन्होंने कमीज़ को देखा तो वो पीछे से फटी हुई थी। तो बहरहाल ज़ादुल मसीर में ये तमाम बातें भी जमा हैं,
और फिर जब उसने कमीज को पीछे से फटा हुआ देखा। ये बात भी कुरान करीम ने बड़ी वजाहत के साथ बयान फरमा दी है कि जब ये आया नंबर 28 में और 29 में अगर आप देखें तो उसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि फलम्मा रआ कमीसहु कुद्दा मिन दुबुरिन قال انه من كيدكن ان كيدكن عظيم। फिर जब उसने यूसुफ़ की कमीज पीछे से फटी हुई देखी तो उसने कहा ये तुम औरतों की साजिश है, बेशक तुम्हारी साजिश बहुत संगीन है। फिर कहा कि ए यूसुफ जाने दो। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, गौर तो करो ना किस आजिज़ी से उस मालिक, अब मालिक है ना वो बड़ा है लेकिन आजिज़ है, कह लगा यूसुफ आरदन हाजा, जाने दो इस मामले को, दरगुजर करो यूसुफ, वस्तग़फिरी ज़म्बी करे औरत तू अपने गुनाह की माफ़ी मांग, इन्ना की कुंती मिनल खातीन, बेशक ख़ता तो तेरी है, गलती तेरी है। तो अब ये भी हो सकता है कि ये इस गवाह का कौल हो, और ये भी हो सकता है कि अज़ीज़ मिस्र को माफ़ी मांगने की जो तलखीन है ये गवाह की तरफ से हो, और ये भी हो सकता है ये इस औरत के खावन यानी अज़ीज़ मिस्र का कौल हो। अज़ीज़ मिस्र ने जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से कहा कि यूसुफ़ तुम इससे दरगुजर करो, इससे इसकी मुराद ये थी कि इस बात को मख्फी रखो, छुपा के रखो, किसी पर जिक्र ना करना, बदनामी होगी हमारी, क्योंकि अगर ये बात फैल जाती तो अज़ीज़ मिस्र की बीवी की बदनामी होती, और वो कोई मामूली औरत तो थी नहीं, क्योंकि अगर किसी शख्स की बीवी बदचलन हो तो ये उस शख्स के लिए आर होती है। और जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बेकसूर हैं और इस औरत का जुर्म भी ज़ाहिर है, तो अब इस बात को छुपाने के लिए और मज़ीद वो करने के लिए हो सकता है गवाह ने कहा हो कि तुम अपने खावन से माफ़ी मांगो क्योंकि तुमने इसकी अमानत में ख़यानत करने की जसारत की है, और ये भी हो सकता है कि इसके खावन ने कहा हो कि तुम अपने गुनाह की अल्लाह से माफ़ी मांगो, क्योंकि अगरचे वो लोग काफिर और बुत परस्त थे लेकिन अल्लाह को मानने वाले थे, जैसा हिंदू है वो अल्लाह को मानते हैं लेकिन अल्लाह को जिस नाम से भी मानते हो, एक खुदा को मानते हैं, लेकिन उनके साथ वही मसला है जो कुफारे मक्का के साथ था कि अल्लाह भी है, और इस्लाम क्या कहता है अल्लाह ही है, ये फ़र्क हो सकता है उनके पास भी हो। तो बहरहाल हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने क़ैद खाने में भी फरमाया था, जो कैदी आए थे ना तो उनसे कहा था अरबाब मुत्तफ़र्रिक़ून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल क़हार, क्या अलग अलग कई माबूद बेहतर हैं या एक अल्लाह जो सब पर गालिब है। तो अज़ीज़ मिस्र ने अपनी बीवी से कहा कि बेशक तुम गुनाहगारों में से थी, उसके खावन ने अपनी बीवी की तरफ गुनाह की निस्बत की, और इससे मालूम होता है कि इसके खावन को इब्तिदा ही से मालूम था कि कसूरवार और ख़ताकार उसकी बीवी है, ना कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, क्योंकि वो जानता था कि इसकी बीवी गलत हरकतें करती रहती है। बाद मुफस्सिरीन ने यह भी कहा है कि इसके खावन में गैरत का मादा बहुत कम था, वरना अगर इसमें गैरत और हमीयत होती तो ऐसी बदचलन और बदकुमाश औरत को निकाल देता, कुछ सज़ा देता, लेकिन इसने सिर्फ इसी पर इक्तफा किया कि बीवी से ये कहा कि तुम अपने गुनाह की माफ़ी मांगो। अल्लामा कुर्तुबी ने कहा कि मिस्रियों में गैरत का मादा कम होता है, और ये भी हो सकता है कि अल्लाह ने इससे गैरत का मादा सलब कर लिया हो। बहरहाल इंशाअल्लाह ताला फिर मज़ीद इस आयत को लेकर मज़ीद पहलुओं पर फिर अगले दर्स में बात करूँगा। तवालत की वजह से यह दर्स हम यहीं पर इख्तिताम पज़ीर करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको सोचने समझने में और आसानी भी हुई हो, मदद भी मिली हो। तफसीर और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या मैं साथ ले लेके इसीलिए चल रहा हूँ क्योंकि पूरा वाक़या फिर एक ही सूरा में मौजूद है, साथ साथ तफसीर भी हो जाए और ये वाक़या भी आपको पता चल जाए और उसकी उसके उन पहलुओं पर भी बात हो जाए जो उमूमन आम तौर पर शायद ना होती हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें।